देखिए दोस्तों, मेरे पास एक प्रिंटर आया हुआ है HP LaserJet P 1108। तो लुकिंग वाइज कुछ इस तरह का है ये प्रिंटर। तो इसमें क्या दिक्कत आ रही है, चलिए आपको दिखाते हैं। तो इसको ऑन किया तो इसमें देखिए साउंड की दिक्कत है। और ये जैसे ब्लू हरी लाइट आ रही है, तो इसमें क्या है, दिक्कत साउंड की दिक्कत है। तो इसके लिए हमें इसको खोलना पड़ेगा और देखते हैं क्या इसमें की दिक्कत है। ये स्क्रू लगे हैं, पहले इसको खोल लीजिए, आप यहीं से देख लीजिए। तो खोलने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगा। एक ही बार यहाँ पे भी कुछ फंसा वगैरह होता है, तो आप यहाँ से निकाल सकते हैं इजीली। और जो खुल के आया है वो ये पार्ट है, पेज लिफ्टर है ये। तो एक बार यहाँ से भी देख लेंगे ध्यान से। तो यहाँ पे कुछ ये फंसा हुआ लग रहा है मुझे, देखिए अगर आप ध्यान से देख रहे होंगे तो ये देखिए कुछ फंसा हुआ है ये। तो फ़िलहाल इसको भी निकाल लेते हैं। कुछ लकड़ी की आइटम लग रही है ये, तो इसको निकाल लेते हैं। अगर इसको निकालने के बाद ठीक हो जाता तो बेटर है, अदरवाइज दूसरा प्रोसेस देखना पड़ेगा। ये वाला पार्ट जो है, तो देखिए लकड़ी का कुछ ये फंसा हुआ है, तो इसको पहले निकाल लेता हूँ मैं। देखिए साफ दिखाई दे रहा है ये, आप देख सकते हैं। ये देखिए, और इस तरफ गरारी वगैरह है, इस तरफ के अंदर भी कुछ चांसेस हो सकते हैं कुछ फंसने के। तो एक बार अच्छे से चेक कर लीजिए। देखिए एक काम करते हैं, पहले इसको चेक कर लेते हैं क्या ये लकड़ी के कारण ही दिक्कत आ रही थी। तो थोड़ा सा लकड़ी हट गई है, मैंने निकाली नहीं, अभी अंदर ही फंसी हुई है। तो मैं इसको कार्ट्रिज डाल के और इसको ऑन करके देखता हूँ। अगर लकड़ी के कारण होगा, थोड़ी सी लकड़ी हटी है, तो अगर लकड़ी के कारण हुआ होगा तो ये अपने आप ठीक हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, ये लकड़ी के कारण ही था। आप देख सकते हैं बिल्कुल आवाज़, सही आवाज़ आ रही है और लकड़ी हट गई है, तो ये ठीक हो गया है। अभी अंदर ही लकड़ी फंसी हुई है, उसको निकालना है मैंने। तो लकड़ी कहीं ना कहीं फंसी हुई थी गरारी के साथ, इसकी वजह से ये दिक्कत आ रही थी। तो चलिए लकड़ी निकाल के आपको दिखा देता हूँ पहले। तो देखिए दोस्तों, ये लकड़ी फंसी हुई थी। ये जो गरारी है यहाँ पे, इसके साथ ये फंसी हुई थी, इस करके ये साउंड निकाल रहा था।